So in the last class we were talking about how to calculate the efficiency of a transformer using the two data, that is short circuit and open circuit data. Is it clear? And mind it, be careful in reading the complete statement of the problem. And generally you will be given a single phase. Now in your course there will be a three phase transformer is also there. Is it clear? So at present I am continuously iterating the word single phase. So you are it clear that we are going for single phase transformer. But while appearing in the examination, because both unit will be in course, single phase and three phase. So be careful in reading the statement whether this is three phase or single phase. So suppose a question, a single phase 5 kVA transformer, 5 kVA is rating, both input and output. Is it clear? Then comes its voltage rating, 220/10,000. 220 is the primary voltage and 10,000 is the secondary voltage. Is operating at particular power factor load, or and at a fraction of the full load, or maybe that it is the secondary is drawing this much of the current. Calculate its efficiency and the equivalent circuit parameters. So you can solve this. Now there is another test called back-to-back test. What is that called? Back-to-back test. Now what happens, for a small transformer we can go for the open circuit test and short circuit test, but for large transformer, for power transformer, we go for another type of test which is called back-to-back test or Sumpner test, or called Sumpner test. So I am giving you the schematic diagram of a Sumpner test. It is also known as Sumpner test. Now the first condition is that in Sumpner test, Sumpner was name of a scientist, which is also known as back-to-back. So you need not have to confuse. Is it clear? Two transformer will be required. First of all, first condition is that, and secondly, these two transformers should be identical. What is the condition? What is the condition in Sumpner test? First of all, or I combine the two condition in one statement, two identical transformer. Two identical transformers having same ratings. Having same ratings means their kVA ratings as well as their voltage ratio. Is it clear? That suppose you are performing on a single phase transformer and I am giving you rating. First transformer rating is 5 kVA, 220/10,000 volt. Then what should be the rating of the other transformer to be used in back-to-back test? 5 kVA, 220/10,000 volt. Is it clear or not? Okay. Now, how things work? These are the two transformer. Clear? Clear? One is this, another is this. What is this? Primary winding of the first transformer. What is this? Primary winding of the? What is this? These AB terminals are representing what? The secondary of the first transformer, and the CD terminals are representing secondary of the second transformer. Both transformer are identical. Identical ka kya matlab hua? Their ratings are same. Aap agar unequal ratings ki lenge to ye back to back test perform nahi hoga aur galat reading dega agar aapne kar diya to. Is it clear? Ab kaise karte hain? The primaries of two are being connected to an AC supply. Primary पे एक AC supply लगाते कि नहीं लगाते? क्या नहीं लगाते? लगाते हैं. तो उन दोनों primary को एक ही AC supply से connect कर दिया. कितनी voltage? Let's say जो भी rated, जैसे 220 volt हमने लिया. हमने कितना लिया? 220 volt. तो 220 volt दोनों को दे दिया. दे रहे कि नहीं दे रहे? One terminal to this phase, another to neutral. One terminal to phase, another to neutral. So primaries are connected to the rated AC supply voltage. Is it clear? Now let's come to the secondary side. Also on the primary side, to
to measure the primary current, we connect an ammeter. Clear? To measure the voltage, we connect a, and to measure the power drawn by these two transformers, we will take a wattmeter. You can see, this is the current coil, this is the pressure coil, and this is being MNCR being short circuited like this. Is it clear? Now see, what will be the reading of ammeter? Now this ammeter is drawing current from the main supply to feed the both transformer. To both transformer. Let's say at present secondary is open. Let's say secondary is open. So what current it will draw? No load current. But it will be no load current of both transformer. Two transformer are being used. Both are supplied from same supply. Okay, so the ammeter which is connected in series with the supply will read the current of no load current of both the transformer. Suppose the this is for this transformer current is I0. What should be the no load current of this transformer? I0, because both are same. So total current drawn will be how much? Twice I0. So the ammeter connected on the primary side will read a current which will be the twice the no load current of a single identical transformer. Is it clear? So isliye maine yahan par kya likha hai? वॉट मीटर क्या, जब नो लोड होता है वॉट मीटर क्या रीडिंग देता है? नो लोड पावर, दैट इज आयरन लॉस. इज इट क्लियर? मगर अब एक ही सप्लाई से दोनों ट्रांसफॉर्मर कनेक्टेड है, दोनों आइडेंटिकल है, तो टोटल पावर क्या होगी? पी आयरन प्लस पी आयरन, या पी नॉट प्लस पी नॉट, यानी ट्वाइस पी नॉट. तो जो वॉट मीटर होगी होगा वो क्या रीडिंग देगा? ट्वाइस द twice the no load current, twice the no load, so no load power. इसलिए मैंने यहां पर क्या लिखा है? What I have written? Twice P naught, where P naught is the no load power of one transformer. Both are identical, therefore we assume that it will give the wattmeter which is giving reading is twice the no load power of single transformer. अरे समझ में आया कि नहीं आया? अब आते हैं हम सेकेंडरी में. ठीक है, सेकेंडरी ए बी आर द टर्मिनल्स ऑफ फर्स्ट सेकेंडरी, सी एन डी आर द टर्मिनल्स ऑफ सेकेंडरी. डू यू एग्री? ओके, नाउ दे आर कनेक्टेड इन सच ए वे, दे आर कनेक्टेड इन फर्स्ट ऑफ ऑल इन सीरीज. द सेकेंडरी वाइंडिंग्स आर कनेक्टेड इन सीरीज. को कैसे कनेक्ट करें? इफ यू वॉन्ट टू कनेक्ट two coils in series, how will you connect? The second end of is connected to the like this. So this will be series connection. Do you agree or not? But here the word will be series opposition, not series aiding. There are two words, series opposition and series aiding. What does this mean? This is from voltage point of view. This is from voltage point. I have already told you that there is a polarity sign is there in the coils. Okay. Now it will be also inducing an EMF even. And it will be also inducing an EMF E2. Do you agree or not? Okay, now if the polarities are such that, since we have connected in series, so from your point of view, had it been resistance, then what would we have? Total voltage drop E1 plus E2. Agar ye resistor hota to kya hota? A aur D ke beech mein aapko kya voltage milta? E1 plus E2. But here coil is there. Okay, so it can oppose or it can add. Is it clear? Suppose the I have marked two dots. Dot convention I have already told you in the circuit theory.
Do you agree or not? Okay. So if current will flow, enter from here, here also it is entering. So what is happening? Both are adding each other. Therefore, the voltage will add up. E1 plus E2. Plus, there, the mutual inductance will also be there. Is it clear? Okay. Now, suppose, if polarity is not there, and instead, here there are, what they are doing? They are opposing. They are opposing. So net will be how much? E1 minus E2. So in my this back to back test, the windings are connected in series opposition. Windings are connected in series opposition, not series aiding. Is it clear? Now how to identify whether they are connected in series opposition or series aiding? तो अभी ये नीचे वाला circuit सारा भूल जाओ आप. ये स्विच लगा हुआ है ना, स्विच मतलब ये सर्किट अभी इज नॉट ऑपरेट बिकॉज स्विच इज इन ओपन कंडीशन. सो आई कनेक्ट अ वोल्ट मीटर अक्रॉस ए एंड डी टर्मिनल्स. आई कनेक्ट अ वोल्ट मीटर अक्रॉस डी टर्मिनल. अच्छा, इस वोल्ट मीटर की रीडिंग कितनी होनी चाहिए? रेटिंग कितनी होनी चाहिए इसकी? इसकी रेटिंग इतनी होनी चाहिए कि दोनों का जो सेकेंडरी वोल्टेज है उनके सम से ज्यादा. मान लो दोनों 220 वोल्ट के हैं, टोटल कितना हुआ? अगर एड करेंगे तो 440. इसका मतलब आपको वोल्ट मीटर किस रेंज का लेना है? 500 वोल्ट का. कितना आपके अवेलेबल होता है ना, 300 एंड देन 500. तो आप कितने का लेंगे? 500. ठीक है, आपने वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दिया. इज इट क्लियर? अगर वोल्ट मीटर रीडिंग शो कर रहा है 440 वोल्ट, तो इसका क्या मतलब हुआ? कि दे आर इन सीरीज एडिंग. They are in series aiding. And if the voltmeter is reading 0, then they are showing it is series opposition. Is it clear? So, through this voltmeter, we will identify whether it is in series opposition or series aiding. And we have to keep in series opposition. We have to keep in series opposition. ठीक है? तो अगर मान लो, suppose voltmeter की reading 0 आ गई, इसका मतलब हमारे connection सही है. बी और सी को हमने शॉर्ट सर्किट कर दिया, तो हमारा ये किसमें हो गई वाइंडिंग्स? सीरीज अपोजिशन में. अगर मान लो सपोज ये रीडिंग आती है आपके 440 वोल्ट, तो ये बात तो क्लियर हो गई कि वो सीरीज अपोजिशन में नहीं है, वो किसमें? सीरीज एडिंग में. हमें बनाना किसमें? तो हम क्या करेंगे, इस टर्मिनल को यहां कनेक्ट करेंगे. You got my point? You reverse the terminal. A और C को शॉर्ट कर दो. A और C को शॉर्ट कर दो. और वोल्ट मीटर कहां कनेक्ट होगा? B और D के बीच में. अरे समझ में आया कि नहीं आया? Then the voltmeter will start reading 0, means they are in now series opposition. अरे समझ में आया कि नहीं आया? So your secondary should be in series opposition, means the voltmeter should show reading 0. Once तो आपने प्राइमरी को दोनों को सप्लाई दे दी, एमीटर वोल्ट में रीडिंग आ गई, रेटेड वोल्टेज लगाया आपने. इज इट क्लियर? ठीक है, सेकेंडरी को आपने सीरीज ऑपोजिशन में क्या कर दिया? जीरो. अरे कर दिया कि नहीं कर दिया? नाउ यू विल क्लोज द स्विच. यू विल क्लोज द स्विच कीपिंग माइंड दैट देयर इज ऑटो ट्रांसफॉर्मर इज देयर विच विल सप्लाई पावर टू द सेकेंडरी टर्मिनल्स. Which will supply power to the secondary terminal. This auto transformer initially should be at the zero position. ये आप सभी लोग गलती करते हैं, लैब में भी आप लोग गलती करते हैं कि ऑटो ट्रांसफॉर्मर को हमेशा चेक करें. किसी भी सिस्टम को स्टार्ट, ऑटो ट्रांसफॉर्मर शुड बी एट द जीरो पोजिशन. एंड वेन यू स्टॉप एक्सपेरिमेंटिंग, जब आप एक्सपेरिमेंट खत्म कर दें, उसको पहले क्या करें? आप ऑटो ट्रांसफॉर्मर से उसके वोल्टेज को जीरो करें और फिर स्विच ऑफ करें. You got my point or not? So here also, a auto transformer is connected. In between instruments are there, ammeter, wattmeter, and already a voltmeter is there. Clear? Now what will happen? You will increase the auto transformer voltage from zero, okay? And you will inject a small voltage in the secondary. You will inject a small voltage in the secondary till full load current starts flowing in the सेकेंडरी. ठीक है, आप धीरे धीरे उसको बढ़ाएंगे और वो बहुत कम वोल्टेज होगा.
रेटेड वोल्टेज नहीं होगा, कितना होगा, बहुत कम होगा, 10% ऑफ द रेटेड वोल्टेज, 40 वोल्ट हो सकता है, 20 वोल्ट हो सकता है, इतना आप धीरे धीरे बढ़ाएंगे। और कब तक बढ़ाते रहेंगे, जब तक कि एमीटर क्या शो नहीं कर दे, क्या ना शो कर दे, फुल लोड रेटेड करंट ऑफ ए सिंगल ट्रांसफॉर्मर। वो आप निकाल सकते हैं कैसे, VA डिवाइडेड बाय वोल्टेज, VA डिवाइडेड बाय वोल्टेज, या KVA इंटू 10^3 डिवाइडेड बाय वोल्टेज, ठीक है, सेकेंडरी वोल्टेज। तो सिंगल ट्रांसफॉर्मर का फुल लोड करंट आ गया, वो का वो करंट आपको यहां देखना है, इतना वोल्टेज बढ़ाना है कि आपके एमिटर स्टार शोइंग रेटेड सेकेंडरी करंट, ओके, देन यू विल मेजर दिस पावर, यू विल मेजर दिस पावर। नाउ दिस रेटेड करंट, बिकॉज दे आर कनेक्टेड इन सीरीज, इज फ्लोइंग इन द सेकेंडरी फर्स्ट एज वेल एज इन सेकेंडरी सेकेंड, सो लॉस विल हैपन इन फर्स्ट ट्रांसफॉर्मर कॉपर लॉस एंड ऑल्सो हैपनिंग इन द सेकेंड लॉस। सो दिस वॉट मीटर रीडिंग विल शो बोथ कॉपर लॉस रीडिंग। सो जो वॉट मीटर की डब्ल्यू रीडिंग आती है इज कंसिस्ट ऑफ ट्वाइस पी सी, ट्वाइस पी सी, वॉट इज पी सी, कॉपर लॉस ऑफ ए सिंगल ट्रांसफॉर्मर। एक ट्रांसफॉर्मर का कॉपर लॉस पी सी है, तो दो जो आइडेंटिकल है उनका कितना होगा, ट्वाइस पी सी, और वो कौन शो करेगा, वॉट मीटर डब्ल्यू टू। W1 में भी क्या शो किया था, कंबाइंड आयरन लॉस ट्वाइस पी नॉट, वे पी नॉट इज द आयरन लॉस ऑफ वन ट्रांसफॉर्मर एंड ट्वाइस पी नॉट इज द आयरन लॉस ऑफ बोथ ट्रांसफॉर्मर। अरे समझ में आया कि नहीं आया, इज इट क्लियर। तो बैक टू बैक टेस्ट का ये सर्किट बड़ा आसान है, ये स्विच लगाना जरूरी है। एक बार किसी ने पूछा सर स्विच ना लगाए, डायरेक्ट लगा दे, अब आपके ऑपोजिशन में वोल्टेज जीरो नहीं हुआ तो इट कैन क्रिएट प्रॉब्लम्स, इट कैन क्रिएट प्रॉब्लम। सो यू हैव टू कनेक्ट अ स्विच विच इनिशियली शुड बी इन ओपन कंडीशन, एज सून यू अप्लाई रेटेड वोल्टेज, इफ इट इज शोइंग जीरो नाउ यू कैन प्रोसीड फर्दर, इफ इट इज नॉट शोइंग जीरो, इट इज शोइंग सम ऑफ द टू वोल्टेजेस, देन यू विल इंटरचेंज द टर्मिनल टिल द वोल्ट मीटर स्टार्ट शोइंग रीडिंग जीरो, देन यू क्लोज द स्विच। नाउ वी विल मूव द डायल ऑफ द ऑटो ट्रांसफॉर्मर एंड इंजेक्ट अ स्मॉल वोल्टेज, इंजेक्ट अ स्मॉल वोल्टेज इन सच ए वे दैट द एमीटर स्टार्ट शोइंग रेटेड सेकेंडरी करंट। यू विल नोट डाउन दैट वॉट मीटर रीडिंग एंड दैट वॉट मीटर विल बी रिप्रेजेंटिंग द ट्वाइस द कॉपर लॉस इन ईच ट्रांसफॉर्मर, इज इट क्लियर। सो यू गॉट ट्वाइस आयरन लॉस एंड यू गॉट ट्वाइस कॉपर लॉस, नाउ कैन यू फाइंड आउट द एफिशियंसी एट एनी लोड, वेरी क्लियर। अरे समझ में आया कि नहीं आया, ओके, सो इट इज वेरी क्लियर दैट वंस यू नो द फ्रॉम बैक टू बैक टेस्ट, विच टेस्ट वी आर परफॉर्मिंग, ऑल्सो नोन एज सम्पनर टेस्ट, ऑल्सो नोन एज, सो एफिशियंसी विल बी आउटपुट पावर अपॉन आउटपुट पावर प्लस I am talking at a full load, okay, so output power at full load upon output power at full load W1 by 2 for one transformer finding iron, so do double deta tha to uska aadha kar dunga, iron loss aadha ho gaya, copper loss bhi aadha ho gaya, are samajh mein aaya ke nahi aaya, is it clear, theek hai, aur agar dusre kisi aise fraction pe nikalna hai at a particular power factor then what will happen, efficiency at x full load, what will happen, x vi cos phi 2, clear, upon x vi cos phi 2 plus iron loss is fixed, it will remain plus x square
W2 by 2. Clear? So you can calculate the efficiency. So the first function of a back-to-back test, you can calculate the efficiency without loading the transformer by injecting a small voltage and full load current. You can measure the two losses, iron loss and copper loss, and you can find out the efficiency at any load. Also, you can find out the temperature behavior of the transformer. But for that purpose, you have to keep watching the transformer for approximately 48 hours. After every 1 hour, you have to take the reading. Is it clear? That how you inject the small voltage in a similar fashion. Okay, transformer will be operating at full load. Is it clear? And after every hour, you measure the temperature rise. Initially, when there was no current, the transformer is at normal condition. Is it clear? You measure that temperature. Now, after 1 hour, measure the temperature. After 2 hours, measure the temperature. So, in this way, you keep watching this transformer, which is consuming very low power, but operating at full load. Okay, you keep on watching the temperature every hour and keep monitoring for 48 hours. You come to know how much temperature rise is there in the transformer. In transformer winding. Is it clear? Ye temperature rise bhi important hai. Is it clear? Kyunki yahi hame batata hai ki hame kab fan ki cooling start karni hai. Is it clear? Aap kya soch sakte hai? Abhi tak dekhiye aap choti choti cheeze padh rahe hain. Is it clear? धीरे धीरे आप जाएंगे कि एक चीज में करंट बह रहा है, 24 आवर्स करंट बह रहा है. आपका जो ये डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफॉर्मर, इवन पावर ट्रांसफॉर्मर है, दे आर ऑपरेटिंग फॉर 24 आवर्स. तो वाइंडिंग्स में क्या बह रहा है? करंट. करंट क्या प्रोड्यूस करता है? हीट. हीट प्रोड्यूस करता है कि नहीं करता है? तो वाइंडिंग गर्म होगी कि नहीं होगी? इज इट क्लियर? और बियॉन्ड, चलो आपने इंसुलेशन ऑयल उसमें डाल दिया, इज इट क्लियर, फिर भी करंट तो बह रहा है. इज इट क्लियर? तो वो हीट भी निकाल रहा है, कुछ ऑयल ऑब्जर्व कर रहा है, और कुछ उसकी जो बाहर की बॉडी उसके पास भी जा रहा है. तो उसको कैसे कूल करें फिर? तो दो तरीके, एक नेचुरल कूलिंग. हम ट्रांसफॉर्मर में आप देखेंगे जैसे मछलियों के फिन्स नहीं होते, ओके, तो फिन्स आर देयर, ओके, थ्रू विच द एयर सर्कुलेट्स एंड दस प्रोवाइड कूलिंग. दिस इज कॉल्ड नेचुरल कूलिंग. दिस इज कॉल्ड नेचुरल कूलिंग. और दूसरा तरीका क्या है? फोर्स एयर भी डाल सकता है. फोर्स एयर कैसे डालेंगे? पंखे लगाकर. पंखे लगाएंगे कि नहीं लगाएंगे? फैन कूलिंग. ओके, वन इज नेचुरल कूलिंग, अनदर इज फैन कूलिंग. अब फैन को कब ऑपरेट करें? तो यू शुड हैव दैट टेम्परेचर लिमिट. ओके, सो हाउ मच, व्हाट विल बी द इफेक्ट ड्यू टू टेम्परेचर राइज, दैट कैन ऑल्सो बी फाइंड आउट विद हेल्प ऑफ बैक टू बैक टेस्ट. एंड अकॉर्डिंगली जनरली हम जो राजस्थान में है, 45 डिग्री टेम्परेचर आते ही हम क्या करते हैं? फैन को ऑन कर देते हैं. इज इट क्लियर? 50 तो बहुत बड़ी बात है, टेम्परेचर 50 60 तक भी चला जाता है, लेकिन 40, जैसे ही 44 45 आता है, वी स्टार्टिंग द फैन कूलिंग फॉर द पावर ट्रांसफॉर्मर. ये मैं मेरे अनुभव के आधार पे बता रहा हूं. व्हेन आई वाज देयर इन द सब स्टेशन 132 के सब स्टेशन, वी यूज टू कीप द ऑन ट्रांसफॉर्मर फैन एट टेम्परेचर ऑफ अप्रोक्सीमेटली 45 डिग्री सेंटीग्रेड. इन सबका थ्रू सेंसर्स दे आर कमिंग इन द पैनल कंट्रोल रूम. कंट्रोल रूम में सबका ट्रांसफॉर्मर का पैनल होता है जहां टेम्परेचर आता रहता है. अभी टेम्परेचर 40 है, 42 है, 43 है, अप्रॉक्सीमेटली 44 के पास जैसे ही जाते हैं हम फैन की कूलिंग स्टार्ट कर देते. यू गॉट माई पॉइंट ऑर नॉट? सो हाउ मच टेम्परेचर राइज विल बी देयर, डेट कैन ऑल्सो बी नोन विद द हेल्प ऑफ दिस बैक टू बैक टेस्ट. क्लियर? Okay, the advantage is that it is consuming very low power and we can know about the efficiency always as well as temperature rise of not of one transformer but two identical transformers. Are you samajh mein aaya ki nahi aaya? Any problem? So this is all about the back to back test. So in the examination when it is in come, what is sampler or back to back test, you will draw the complete circuit diagram which is given. I have already given you. In addition to this, what you will do? You will write all the theory. Is it clear? For the step by step procedure that we will connect a rated, we will provide rated supply to both identical transformer. Okay, the secondaries are connected in series
opposition that can be checked with the help of an voltmeter connected with them. If the voltmeter reading is zero, means they are connected in series, then we will make the switch on and inject a small voltage in the secondary side so that the ammeter starts showing full load secondary current. Okay, we will note down the wattmeter reading on the secondary side as well as on the primary side. Is it clear? The primary side reading will be twice the no load losses in each transformer. The secondary side will also be, wattmeter reading will show twice the copper loss in each transformer. Are samajh mein aa raha hai ki nahi aa raha hai? And with us we can calculate the efficiency as well as the temperature rise in a transformer. Is it clear? Now, next, the parallel operation of a transformer. This is clear? इसके बाद हमारे पास आता है Now you will ask, sir, what is parallel operation of transformer? Why there is need of parallel operation of transformer? क्यों जरूरत पड़ रही है सर parallel में दो transformer अलग अलग लगाओ ना सर. What do you mean by parallel? Electrically? Parallel का मतलब क्या होता है? Two resistances are connected in parallel. What does this mean? That is, they have a same voltage. They are connected to the same voltage. This is clear? They are connected in series, means same current is flowing through them. Is it clear? So, here also, we are connected in transformer parallel, means the primary is being supplied with the same voltage. Is it clear? जैसे अभी मैंने आपको बैक टू बैक टेस्ट का फिगर दिखाया था. What is the primary are connected in parallel? The primary are connected in parallel. Secondary are connected in series opposition in back to back test. While parallel means providing same supply. देखो इसका ये phase है. Suppose ये phase है. ये क्या है? ये किससे connect? Same phase से. So they are connected in parallel. But why we are going for parallel supply? The question is, now suppose you have a 5 kVA transformer. You have a, okay, for approximate purpose you can consider 5 kVA means 5 kilowatt. In fact it is less than 5 kilowatt, okay, but for your convenience purpose assume 5 kilo kVA means 5 kVA means 5 kilo, approximately 5 kilowatt. Exactly. हालांकि उसमें लोड का फैक्टर आते वो उससे भी कम हो जाएगा, लेकिन हम मान के चलें कि 5 kVA will able to supply 5 kilowatt of load. Suppose load is of 10 kilowatt, you have a 5 kVA transformer, okay, and the load is of 10 kilowatt, okay. Will this transformer is able to supply? क्या ये 5 kVA का ट्रांसफॉर्मर, ठीक है, 10 किलोवाट को देगा? नहीं देगा. लोड बैलेंसिंग होना चाहिए कि नहीं है? ये इनपुट है और ये क्या है आपका? ये इनपुट है और ये क्या है आपका? आउटपुट. इनपुट शुड ऑलवेज बी ग्रेटर देन आउटपुट. अब आपको आपकी डाइट है 3 रोटी की और आपको 1 रोटी दे, ठीक है, आप 3 रोटी से ट्रांसफॉर्मर पढ़ सकते हैं, तो क्या आप 1 रोटी से ट्रांसफॉर्मर पढ़ पाओगे? नहीं पाओ. न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा दिमाग को. इज इट क्लियर? ठीक है, तो ये बात है कि इनपुट शुड ऑलवेज बी ग्रेटर देन आउटपुट और इक्वल टू एट द मोस्ट. तो मुझे क्या करना पड़ेगा इस लोड को सप्लाई करने के लिए? एक 5 kVA का ट्रांसफॉर्मर और लगाना पड़ेगा. इज इट क्लियर? और ये दोनों मिलकर किसको देंगे? 10 किलो. तो कुछ इनपुट इससे निकलेगा और कुछ इनपुट और मिलकर किसको देंगे? 10 किलोवाट लोड को देंगे. इज इट क्लियर? मींस आई हैव टू कनेक्ट दिस 5 kVA इन व्हाट? दिस टू 5 kVA इन पैरेलल. तो पैरेलल में अगर आपने देखा होगा रेजिस्टेंस में, वन आई वन इज दिस मच,
This is giving I2. What will be net current here? I1 plus I2. The same thing is there, that each transformer will giving it some input power, and collectively they are being connected in parallel. Therefore, collectively they will give the total output power required by the load. Hence, what will be the answer? Why there is need of parallel operation? अब बताइए, इससे हिंदी में ही बताइए. ट्रांसफॉर्मर आर कनेक्टेड इन पैरेलल इन ऑर्डर टू सप्लाई द एक्स्ट्रा पावर टू द रिक्वायर्ड लोड. इफ इट इज नॉट बीइंग कंपनसेटेड बाय और इफ इट नॉट बीइंग प्रोवाइडेड बाय सिंगल ट्रांसफॉर्मर. आपका लोड ज्यादा है, इज इट क्लियर? तो आपको क्या करना पड़ेगा? दो ट्रांसफॉर्मर लगाने पड़ेंगे. इज इट क्लियर? किसके लिए? टू सेटिस्फाई द एक्स्ट्रा लोड. इज इट क्लियर? दिस इज द ओनली आंसर दैट व्हाई वी आर कनेक्टिंग ट्रांसफॉर्मर पैरेलल इन ऑर्डर टू सप्लाई द एक्स्ट्रा लोड. अरे समझ में आया कि नहीं आया? इज इट क्लियर? सो so the first point, please write down, you can write down, the first point is the increased load. First point is the, why we are going for parallel operation, why? First point, increased load. अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? दूसरा, लार्ज ट्रांसफॉर्मर इज नॉट अवेलेबल और कॉस्टली. अब जैसे किसी के दिमाग में विचार आ सकता है कि साहब ट्रांसफॉर्मर 10 किलोवाट के लोड को सप्लाई करना है तो मैं 10 केवी का खरीद लूं. खरीद सकते हैं, मगर 10 केवी का नहीं अवेलेबल हुआ, 5 केवी का ही अवेलेबल है, तो देन यू हैव टू गो फॉर पैरेलल ऑपरेशन ऑफ 2-5 केवी ट्रांसफॉर्मर. दूसरा, आपने पता किया कि यदि मैं 5 केवी का लगा दूं, वो मेरे भाई, जैसे मान लो सपोज इनिशियली आपके 5 केवी का ट्रांसफॉर्मर लगा था, इज इट क्लियर? सप्लाइंग 5 किलोवाट लोड, और अब लोड इंक्रीज हो गया. लोड कैसे इंक्रीज हो जाता है? अलग अलग इक्विपमेंट्स लाते हैं. पहले एसी नहीं लगाते थे, पहले कूलर भी नहीं थे, धीरे धीरे कूलर आए, अब कूलर को रिप्लेस करके एसी आए, हीटर आने लगे, ओवन आने लगा, रेफ्रिजरेटर भी हाई वोल्टेज के आने लगे, तो लोड बढ़ गया. इज इट क्लियर? तो एक तरीका यह है कि इसको हटा दूं मैं और पूरा एक ट्रांसफॉर्मर लगा दूं 10 केवे का, और दूसरा तरीका क्या है कि मैं एक 5 केवे का इसके साथ पैरेलल में लगा दूं, विच इज मोर चीप, विच इज लेस एक्सपेंसिव, दैट आई शुड गो फॉर 5 केवे ट्रांसफॉर्मर कनेक्टेड इन पैरेलल. 10 केवे का मैं कॉस्टिंग लगाऊंगा, ज्यादा आएगी, 5 केवे की कम आएगी और मेरे लोड को रिक्वायरमेंट हो जाएगा. इज इट क्लियर और नॉट? तीसरा, अरे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मोर रिलायबिलिटी. रिलायबिलिटी का क्या मतलब हुआ? कि इन केस एक ट्रांसफॉर्मर खराब हो गया, दो लगे हुए हैं, अगर सिर्फ एक लगा होता 10 केवी का और वही खराब हो जाता तो पंखी से हवा खाते रहो. यू गॉट माई पॉइंट ऑन इट? पूरा लोड बंद होता और कब सरकारी काम है, कब ठीक होके आता, तब तक अपने पास हवा खाने का क्या साधन? पंखी या
ये कोई रजिस्टर का कोई पुट्टा फटा हो उससे, या कोई कब अखबार, देसी तरीके, इज इट क्लियर? मगर इसकी जगह आपके 5 KVA के दो लगे होते और एक 5 KVA का खराब हो गया होता तो आप रिड्यूस लोड को भी सप्लाई कर सकते थे एक 5 KVA ट्रांसफॉर्मर से। अरे समझ में आया कि नहीं आया? सो रिलायबिलिटी हैज इंक्रीज ड्यू टू पैरेलल ऑपरेशन। अरे समझ में आया कि नहीं आया? सो दीज आर द 3 इंपॉर्टेंट फैक्टर, इंक्रीज लोड, लेस एक्सपेंसिव एंड मोर रिलायबिलिटी। दीज आर द 3 फैक्टर रिस्पॉन्सिबल दैट वाई वी आर गोइंग फॉर पैरेलल ट्रांसफॉर्म। नाउ आई एम नॉट फॉर द जोक पर्पज, आई एम राइटिंग दो दिट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जामिनेशन ऑल्सो, वाई देर इज अ नीड ऑफ पैरेलल ऑपरेशन इन ट्रांसफॉर्मर। सो यू राइट दिस रीजन विद एक्सप्लेनेशन दैट इन केस द लोड इज इंक्रीज्ड देन वी कैन गो फॉर द पैरेलल ऑपरेशन। सेकेंडली वेयर देन इंस्टेड ऑफ गोइंग ऑफ अ लार्ज ट्रांसफॉर्मर वी कैन हैव अ स्मॉल ट्रांसफॉर्मर कनेक्टेड इन पैरेलल दैट विल बी लेस एक्सपेंसिव। एंड थर्डली the parallel operated transformer will provide more reliability in comparison to a single large transformer. This is clear or not? Okay, so with this much of background I next move to an important point related to parallel operation only, condition for parallel operation. Dekhiye ye har chapter ke sath numerical bhi hai, ab dhyan rakhna, आप इसके पैरेलल ऑपरेशन में भी न्यूमेरिकल है, इज इट क्लियर? लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, व्हाई देयर इज नीड ऑफ पैरेलल ऑपरेशन, उसी का दूसरा क्वेश्चन, व्हाट आर द कंडीशंस फॉर पैरेलल ऑपरेशन। क्या मतलब हुआ? क्या मतलब हुआ? अब ऐसे नहीं है कि बताया पैरेलल ऑपरेशन लगा दे, दोनों एक ही सप्लाई पे लगा दे चल और गाड़ी स्टार्ट कर, कहीं ना कहीं तो पहुंचेगी, इज इट क्लियर? ऐसा नहीं है, इज इट क्लियर? हमें टेक्निकली कुछ बातों का ध्यान रखना है, अदरवाइज दिस कैन लेड टू एन एक्सीडेंट। इसलिए इलेक्ट्रिकल का फर्स्ट लॉ क्या है, व्हाट इज द फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रिकल? जो डर गया वो बच गया। और डरने का मतलब यह नहीं कि मैं हाथ नहीं लगाऊंगा, डरने का मतलब है आई विल वर्क इन ए प्रिकॉशनरी वे, कीपिंग इन माइंड ऑल द नॉर्म्स एंड स्टैंडर्ड्स ऑफ दैट गिवन डिवाइस, इक्विपमेंट और थिंग। तो पैरेलल ऑपरेशन करना है तो उसके पहले हमें कुछ 4-5 बातों को ध्यान में रखना है, अगर वो सेटिस्फाइड होती है, दीज आर इनफैक्ट द नेसेसरी कंडीशंस, दीज आर द व्हाट कॉल, अगर ये चीजें हैं तो ही पैरेलल में जाना और न है तो मत जाना। अब कहने को बड़ा आसान है पैरेलल में क्या करना, एक ही सप्लाई से कनेक्ट कर दो, तो ये तो लेमैन भी कर सकता था। देन व्हाट इज योर यूज, हाउ योर डिग्री विल गिव यू द इंपॉर्टेंस, इट विल गिव यू इंपॉर्टेंस बिकॉज यू नो दैट व्हाट आर द कंडीशंस टू बी सीन बिफोर accomplishing दिस वर्क। इस वर्क को करने से पहले वो कौन कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करनी है। तो मान लो आप किसी इंडस्ट्री में लगे और उसने कहा एक ट्रांसफॉर्मर खरीदना है, इसको पैरेलल में लगाना है, तो ऐसा थोड़ी है कि बोरा गणेश जी पे गए दे देना एक ट्रांसफॉर्मर लगाना है। नो, देयर विल बी टेक्निकल माइंड विल बी रिक्वायर्ड ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर कि सर पुराना क्या रेटिंग का है, पुराना ट्रांसफॉर्मर क्या रेटिंग का, उसकी पावर रेटिंग कितनी है, उसका वोल्टेज रेशियो कितना है, उसका इंपीडेंस रेशियो कितना है, वो सारा अगर सेटिस्फाइड होता है, नाउ दीज आर द स्पेसिफिकेशंस, नाउ द वेंडर हैज टू प्रोवाइड अस दिस ट्रांसफॉर्मर विच इज टू बी कनेक्टेड इन पैरेलल विद द एग्जिस्टिंग ट्रांसफॉर्मर।
ऐसा नहीं कैसे, हाँ यार एक ट्रांसफॉर्मर दे देना यार ये कोई भी। तो व्हाट आर द कंडीशन राइट डाउन, फर्स्ट कंडीशन इज द वोल्टेज रेशियो, द वोल्टेज रेशियो ऑफ ऑल कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर शुड बी सेम। समझ में आ गया? मान लो मेरा एक ट्रांसफॉर्मर है (132/33 kV, कितना है 132 kV। अब मुझे एक पैरेलल में ट्रांसफॉर्मर लगा है इन ऑर्डर टू सप्लाई द एक्स्ट्रा लोड, इंक्रीज लोड, इज इट क्लियर? तो मेरा पहला कंडीशन क्या होगा, मेरे ट्रांसफॉर्मर की वोल्टेज रेटिंग क्या होनी चाहिए, 132/33 kV, दैट इज द वोल्टेज रेशियो शुड बी सेम। अगर इसकी जगह मैंने आपका लगा दिया 220/33, तो ऑपरेट ही नहीं होगा। आपका प्राइमरी कितना होना चाहिए 132, और सेकेंडरी कितना होना चाहिए 33, दोनों का। तो फर्स्ट कंडीशन इज क्लियर, दैट इज वोल्टेज रेशियो ऑफ ऑल द कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर इन पैरेलल शुड बी सेम। सेकेंड यू कैन राइट डाउन, अब इसका नुकसान क्या हो सकता है, इफ वोल्टेज रेशियो आर नॉट सेम व्हाट विल बी ड्रॉ, व्हाट विल हैपन, दो यू विल प्रोवाइड द सेम बस बार सप्लाई वोल्टेज बट ड्यू टू द अनइक्वल वोल्टेज रेशियो अ सर्कुलेटिंग करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग इन द सेकेंडरी। क्या होगा, सर्कुलेटिंग करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग इन द सेकेंडरी बिकॉज ऑफ द अनइक्वल वोल्टेज रेशियो एंड दिस कैन डैमेज अवर windings, this can damage our windings. Second condition, the per unit impedance of each transformer on its own base must be same. देखिए एक चीज ध्यान रखना, वोल्टेज रेशियो सेम होना चाहिए मगर केवीए रेटिंग डिफरेंट हो सकती है। देखिए मैं आपको आइडेंटिकल ट्रांसफॉर्मर नहीं कह रहा हूं, मैं आपको क्या कह रहा हूं, ट्रांसफॉर्मर ऑपरेटेड इन पैरेलल। तो पहली कंडीशन में मैंने क्या बताया, वोल्टेज रेशियो शुड बी सेम, लेकिन क्या मैंने बताया कि केवीए रेटिंग शुड बी सेम? हो सकता है हमारा पहला 25 केवीए का लगा हो और अब हमें चाहिए लोड के अकॉर्डिंग 10 केवीए का, तो दे कैन बी कनेक्टेड इन पैरेलल प्रोवाइडेड फॉलोइंग नेसेसरी कंडीशन। व्हाट वाज द फर्स्ट कंडीशन, जैसे अगर वो मान लो 25 केवीए का, एक और एग्जांपल लेते हैं, पहला मान लो है 25 केवीए का आपके 11 kV/440 V, तो दूसरा आपका 10 केवीए का हो सकता है मगर इस वोल्टेज रेशियो शुड बी, यू गॉट माय पॉइंट और नॉट? ठीक है, तो ऐसा कई बार क्या होता है, आदमी बस हां कह रहे हैं सर वोल्टेज रेशियो एंड केवीए रेटिंग शुड बी सेम, या वोल्टेज खा गया केवीए रेटिंग शुड बी सेम,
kVA rating can be different. But what is the next condition? Per unit impedance. आपने power system पढ़ना शुरू कर दिया, उसमें per unit चीजें निकाली होगी. Per unit किससे निकलती है? Per unit impedance means X per unit, R per unit and Z per unit. That is being found out with the help of its kVA rating. किससे निकलती है? kVA rating से. Is it clear? तो मान लो दो ट्रांसफॉर्मर आपने पैरेलल में ऑपरेट किए, इज इट क्लियर? एक 25 केवीए का और एक 10 केवीए का. तो आप जो 25 केवीए का है उसका पर यूनिट इंपेडेंस निकालेंगे विद रेस्पेक्ट टू 25 केवीए, इज इट क्लियर? और उसी प्रकार आप जो दूसरा 10 केवीए का है उसका पर यूनिट इंपेडेंस निकालेंगे विद रेस्पेक्ट टू 10 केवीए एज अ बेस, इज इट क्लियर? वो दोनों सेम आनी चाहिए. थोड़ा समझना आप इसको. मान लो मेरे पास दो ट्रांसफॉर्मर है, एक 25 केवीए का और एक 10 केवीए का. अगर आप इसके एब्सोल्यूट इंपीडेंस निकालेंगे जेड, एब्सोल्यूट इंपीडेंस जेड निकालेंगे, इसका कुछ अलग होगा, इसका जेड निकालेंगे इसका कुछ अलग होगा, बिकॉज केवीए रेटिंग्स आर डिफरेंट. मगर इफ यू फाइंड आउट पर यूनिट, पर यूनिट का यह मतलब होता है कि हमने सभी को एक कॉमन बेस में कर दिया. जैसे आपके किसी के मार्क्स आए 40 में से 30, एक के मार्क्स आए 80 में से 70. अब दोनों का इंटेलिजेंस लेवल या हार्डवर्क लेवल टेस्ट करना है तो आप कैसे पता करोगे? एक के 40 में से 30 आए, एक के 80 में से 70 आए, तो आपको मालूम नहीं पड़ रहा है ना कि कौन होशियार है, क्योंकि दोनों का डिफरेंस क्या लग रहा है? 10. तो आप कहोगे सर दोनों बराबर है. नो, यू हैव टू टेक अ बेस क्वांटिटी 100. तो आप दोनों का परसेंटेज निकालेंगे, 30/40 एंड 70/80. जो ज्यादा आएगा वो कहेगा नो, ही हैज डन वेल इन द एग्जामिनेशन. अरे यही कहोगे कि नहीं कहोगे? एग्जैक्टली. अब दोनों की केवीए रेटिंग अलग है, तो जो उनका एब्सोल्यूट इंपीडेंस होगा जेड वो अलग होगा, आर वन अलग होगा, एक्स वन अलग होगा, आर टू अलग होगा, एक्स टू अलग होगा, और इन ऑल जेड अलग होगा कि नहीं होगा? तो हम कैसे पता करें कि दोनों का इक्वलेंट है? तो हम क्या करेंगे, दोनों के पर यूनिट निकालेंगे, और अगर पर यूनिट सेम आता है तो देन वी कैन ऑपरेट इन द पैरेलल. यू गॉट माई पॉइंट और नॉट? Is it clear? So the second condition, the per unit impedance of each transformer on its own base. इसका per unit निकालेंगे तो क्या base होगा? 25 kVA. इसका per unit impedance निकालेंगे तो क्या base होगा? 10 kVA. और वो जो ratio आएगा अगर वो same है, then we can say they are can be operated in parallel. अरे समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है. तो second condition, the per unit impedance of each transformer on its own base should be same. Second, the polarity of all the, write down the polarity of third condition, the polarity of all the transformer. ये बड़ा important है, important तो सभी है, the polarity of all connected transformer must be same. Now, what do you mean by polarity? That is dot convention. That is the dot convention. Primary side में आप voltage लगाएंगे, प्राइमरी साइड में कितने टर्मिनल होंगे प्राइमरी वाइंडिंग के? सिंगल फेज ट्रांसफॉर्मर दो होंगे. तो आप जब वोल्टेज लगाएंगे, कौन सा वोल्टेज लगाएंगे? एसी वोल्टेज, एसी वोल्टेज लगाएंगे,
तो किसी इंस्टेंट पे आप देखेंगे कि वाइंडिंग में करंट एक साइड से एंटर हो रहा और दूसरी साइड से निकल रहा, ऐसा होगा किसी एक इंस्टेंट पे। तो उसी इंस्टेंट पे जो दूसरी वाइंडिंग है, दूसरे ट्रांसफॉर्मर की वाइंडिंग है, वहां पर भी करंट, ठीक है, जिस फेज से वो कनेक्टेड है उससे एंटर होना चाहिए और दूसरे से रिटर्न होना चाहिए, तब तो भी इसे दे आर ऑफ द सेम पोलरिटी। आपने ऑपोजिट लगा दी तो क्या होगा, एक करंट बहेगा जिसका नाम है सर्कुलेटिंग करंट, रॉन्ग पोलरिटी, ये मैंने क्रॉस लगाया, मतलब रॉन्ग पोलरिटी विल लीड टू सर्कुलेटिंग करंट। सो हम एक्स्ट्रा करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट एंड देयर फॉर इट कैन मे डैमेज, बिकॉज इट मे हीट अप योर वाइंडिंग एंड देयर बाय इट कैन डैमेज द सिस्टम। अरे समझ में आया कि नहीं आया, इज इट क्लियर? सो देयर इज अ पोलरिटी टेस्ट इज ऑल्सो देयर, आपके कोर्स में पोलरिटी टेस्ट भी है एक्सपेरिमेंट में, कि ट्रांसफॉर्मर की पोलरिटी टेस्ट करें कि कहां से एंटर हो रहा है और कहां से लीव कर रहा है। तो जहां से एंटर हो रहा है वहां पर हम क्या लगा देंगे, डॉट, इज इट क्लियर? जैसे दो ट्रांसफॉर्मर को पैरेलल में ऑपरेट करना है, इज इट क्लियर? दिस इज माय फेस एंड दिस इज माय न्यूट्रल, ओके, एंड नाउ यू हैव अ टू ट्रांसफॉर्मर, दीज आर द प्राइमरी वाइंडिंग ऑफ द टू ट्रांसफॉर्मर, ओके, नाउ आई हैव टू कनेक्ट इट टू द फेस एंड न्यूट्रल, इज इट क्लियर? नाउ सपोज आई पुट डॉट हेयर एंड पुट डॉट हेयर, देन इफ आई कनेक्टेड दिस डॉटेड टर्मिनल टू द फेस, देन दिस डॉटेड टर्मिनल शुड बी ऑल्सो कनेक्टेड टू दिस फेस, अदरवाइज वॉट विल हैपन, बिकॉज इफ दे आर कनेक्टेड इन प्रॉपर पोलरिटी दे आर इन पैरेलल, दे आर इन पैरेलल, एंड इफ दे आर नॉट इन प्रॉपर पोलरिटी वॉट विल हैपन, इंड्यूस EMF विल प्रोड्यूस, the voltage will not be same and that will lead to the circulating current, इनके बीच में ही, जैसे मान लो मैंने ये कनेक्ट कर दिया, ऐसे ये कनेक्ट हो गया यहां पे, ये कनेक्ट हो गया यहां पे, और इसको भी बढ़ा देते हैं, now they are in proper polarity, is it clear? therefore no circulating current will flow. suppose you have connected this to this and this to this, what will happen, a circulating current will start flowing in the primary of the windings of the transformer, and this may heat up your winding, and thus in time being it may can damage the windings. You got my point or not? So the third condition, the polarity of all the connected transformer should be same. तो कि यहाँ पर engineers का role आता है. Connect करना है, connect में connection करना, कोई भी layman आप helper को बाहर से बुला दीजिए, 10th pass को भी. मगर इंजीनियर क्या कहेगा, चेक करो पोलरिटी क्या है, इस एंड की क्या पोलरिटी है, उसके उस एंड की क्या पोलरिटी है, अब इसको इधर कनेक्ट करो, इसको इधर, इसको भी इधर, और इसको ऐसे कनेक्ट करो. सो ही विल बी गाइडिंग बेस्ड ऑन हिज नॉलेज एंड एक्सपीरियंस, क्लियर? अदरवाइज ही नोज इफ रॉन्ग पोलरिटी इज देयर व्हाट विल हैपन, सर्कुलेटिंग करंट विल फ्लो विच कैन cause excessive heat in the winding and in time being it can damage it. अरे समझ में आया कि नहीं आया? कुछ एक्स्ट्रा करंट बहेगा तो वो डैमेज ही करेगा ना, क्या फायदा करेगा? तो तीन कंडीशन समझ में आ गई, वोल्टेज रेशियो शुड बी सेम, पर यूनिट इंपीडेंस ऑफ ईच ट्रांसफॉर्मर एट इज ओन बेस शुड बी सेम, एंड थर्डली द पोलरिटी शुड बी सेम. ये सारी नेसेसरी कंडीशन है. चौथा लिखिए, द फेज सीक्वेंस must be identical of all the transformer. The phase sequence must be identical for all parallel transformer. अब देखिए ये condition आपके single phase में तो इतना नहीं है, please listen, आपके single phase में ये condition नहीं है, ये condition आपके three phase के लिए है. किसके लिए है? थ्री फेज में जैसे कि मालूम है कि कितने टर्मिनल होंगे, तीन, R, Y और B.
तो आप पर्टिकुलर आर वाइंडिंग को किससे कनेक्ट करोगे? आर फेस से वाई को, वाई टर्मिनल को वाई से, और बी को बी से। तो इनमें फेस सीक्वेंस होता है। इफ यू राइट द थ्री फेस सिस्टम देन यू विल कम टू नो दैट देयर इज अ फेस सीक्वेंस एंड दैट ओनली ऑफ टू टाइप्स। क्या? आर वाई बी पहला, या दूसरा आर बी वाई। देयर आर टू फेस सीक्वेंस, व्हाट आर दैट? तो चौथा हमारा क्या है? अब ये मैं जब कह रहा हूं फेस सीक्वेंस दो प्रकार के होते हैं, एक क्या होता है आर वाई बी और दूसरा आर बी वाई। आर वाई बी का क्या मतलब हुआ? मैं कह रहा हूं फेज सीक्वेंस, बेसिकली मैंने आपको बताया ये क्या है, फेजर्स है। क्या है? फेजर्स है। फेजर्स क्या है? टाइम वेक्टर्स। क्या है? टाइम के। तो सबसे पहले करंट मैक्सिमम कहां होगा? आर। द फर्स्ट फेज सीक्वेंस फर्स्ट मैक्सिमम विल अराइव एट, उसके बाद कितने बार, कितनी देर बाद? 120 डिग्री बाद, 120 डिग्री उसको टाइम में कन्वर्ट कर सकते हैं अपन। और उसके भी 120 डिग्री बाद किस में आएगा मैक्सिमम? बी में। तब ये फेज सीक्वेंस क्या कहलाएगा? आर वाई बी। अब इसका एक और कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है? सबसे पहले आए आर में, उसके 120 डिग्री बाद आए, और फिर 120 डिग्री बाद आए वाई में, तो वो फेज सीक्वेंस क्या हो जाएगा? You got my point or not? There are two alternatives. Okay. Now you have to keep in mind कि जब आप primary में primary connect करेंगे एक supply को, तो एक bus bar बनती है। आप power system में word सुनेंगे bus bar, ऐसा लगेगा कोई bus चल रही है और कोई bar है जहां पर कुछ पीने का कुछ मिल रहा है। ऐसी bus जिसमें bar बना रखा है, पीने के आपके drinks हैं, ठीक है, नामी गिरामी brands के। Is it clear? तो देखिए वो बस इसलिए है, वन विच इज इन मोशन, लेकिन मोशन नहीं है ये बस, मतलब हमारा बस बार मीन्स कंडक्टर। यहां से एक कंडक्टर मैंने यहां लगा दिया, एक फेज का और एक न्यूट्रल का, ठीक है। अब उसमें क्या होता है, जिसको भी जरूरत है बस में बैठ जाता है, फिर वापस उतर जाता है। तो उसको बस बार इसलिए कहा कि इसके पास बहुत सारा वोल्टेज और करंट है, पावर है, फेज और न्यूट्रल के पास, जिसको जो चाहिए वो अपना वायर लगा के ले ले। यू गॉट माई पॉइंट? एक फेज का कंडक्टर इतना बड़ा लगा दिया, एक फेज एक न्यूट्रल का कंडक्टर इतना बड़ा लगा दिया। अब एक ट्रांसफॉर्मर आया, मुझे चाहिए, ले भैया, एक फेज पे प्राइमरी वाइंडिंग का एक टर्मिनल फेज पे लगा दिया, दूसरा न्यूट्रल पे लगा, दूसरा आया चल तू यहां खड़ा हो जा, एक फेज पे लगा दिया एक न्यूट्रल पे लगा दिया। तो लाइक दिस, ये दो है ना वायर, एक फेज और एक, ये आया ट्रांसफॉर्मर, चल ये ध्यान रखना, ये जब ऐसे लगाते हैं ना, इसका मतलब ये इसको छू नहीं रहा है। कई बार क्या होता है कि हम ऐसे ही बना देते तो वो जोड़ता है, कोई नॉट होगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ध्यान रखना, कागज में इसी प्रकार बताया जाता है। दूसरा वाइंडिंग आया, चल मुझे भी दोस्त वही सप्लाई, चलो। सो दीज टू कंडक्टर्स आर कॉल्ड बस बार। व्हाट इज कॉल्ड? अरे समझ में आया कि नहीं आया? अब थ्री फेज में क्या है, कितने वायर होंगे बस बार में, कितने कंडक्टर होंगे? कम से कम तीन तो होंगे होंगे, आर वाई और बी। इज इट क्लियर? तो हमें ध्यान रखना है कि हर ट्रांसफॉर्मर का जो आर है वो आर से कनेक्टेड हो, वाई है वो, और बी है वो बी फेज से कनेक्टेड हो। अगर दो ट्रांसफॉर्मर तीन है तो तीन का, ठीक है, आर वाई बी। अगर हमने ये सीक्वेंस बिगाड़ दिया, अगेन क्या होगा? सर्कुलेटिंग करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग एंड दिस कैन डैमेज अगेन द वाइंडिंग्स। हेंस द फेज सीक्वेंस ऑफ ऑल द कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर शुड बी सेम इन केस ऑफ थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर।
अब इसमें भी आपको एक बात ध्यान रखनी सिंगल फेज में, कि मान लो आपके कहीं पे तीन फेज आ रहे हैं आर वाई और बी, तो सिंगल फेज में आप एक फेज यूज करेंगे, अरे करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है, तो आप उस सिंगल फेज की ही बस बार बनाएं। मान लो तीनों की बनी हुई है, तो आपने क्या किया, एक कनेक्ट कर दे किसको, आर से और न्यूट्रल से, दूसरे का कनेक्ट कर दे किससे, वाई से और न्यूट्रल से, अगेन दिस विल पोज अ प्रॉब्लम। सो यू हैव टू फ्रेम इन अ सिंगल फेज ट्रांसफॉर्मर ऑफ बस बार ऑफ आर फेज एंड कनेक्ट ऑल द ट्रांसफॉर्मर टू दैट आर फेज बस बार, और इफ यू हैव अ बस बार ऑफ वाई फेज कनेक्ट ऑल द ट्रांसफॉर्मर टू द अगेन, अदरवाइज इट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम, सर्कुलेटिंग करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग विच कैन अगेन डैमेज द सिस्टम। दिस इज नॉट ओनली एप्लीकेबल टू सिंगल फेज बट ऑल्सो थ्री फेज। इन थ्री फेज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वॉट फेज सिक्वेंस ऑफ ऑल द कनेक्टेड ट्रांसफॉर्मर शुड बी सेम। अरे समझ में आया कि नहीं आ रहा है, ये ज्ञान, ये नॉलेज, इंफॉर्मेशन और ये एक्सपीरियंस नॉलेज बनकर यही आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनने में मदद करेगा। चौथा पांचवा, चलो पांचवा, राइट डाउन द शॉर्ट सर्किट इंपीडेंस शुड बी अप्रॉक्सीमेटली इक्वल। Now, there is a word called short circuit impedance. Okay. Now, when a transformer is short circuited, okay, short circuit, we assume it that it should be zero. Impedance should be zero. But practically, it is not there. It has some impedance. So, we also assume that this short circuit impedance should be same. However, practically it is very difficult to achieve this, but that is why I have word use approximately equal. Is it clear? So that in case of short circuit, the load can be shared equally, otherwise it will again produce some circulating currents. Is it clear? So these five conditions are there which is to be satisfied before putting the transformer in parallel. Are samajh mein aaya ke nahi aaya? Samanantar mein agar ट्रांसफॉर्मर को कनेक्ट करना है तो पहले इन पांच बातों को आपको ध्यान रखना है, चाहे आप ऑर्डर करें या ऑर्डर करने के बाद सिस्टम आ जाए तो उस पर चेक करें, पोलैरिटी चेक करनी है, फेज सीक्वेंस चेक करना है, पर यूनिट इंपीडेंस चेक करना है, वोल्टेज रेशियो चेक करना है और शॉर्ट सर्किट इंपीडेंस चेक करना है। अगर ये सेम आते हैं या इक्वल आते हैं देन वी कैन नाउ गो फॉर द पैरेलल ऑपरेशन ऑफ द ट्रांसफॉर्मर। आपके लेबोरेटरी में भी एक्सपेरिमेंट है टू कनेक्ट द टू ट्रांसफॉर्मर इन पैरेलल, सिंगल फेज एज वेल एज थ्री फेज। दैट्स ऑल फॉर टुडे। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल गो फॉर सम न्यूमेरिकल्स रिलेटेड टू द पैरेलल ऑपरेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मर एंड द ऑटो ट्रांसफॉर्मर।